चलिए जानते हैं ऐसी कौन सी जांचें हैं जो बाल झड़ने के लिए आप करा सकते हैं ताकि पता पड़ पाए कि बाल क्यों झड़ रहे हैं। तो सबसे पहला टेस्ट कराना है आपको CBC, कंप्लीट ब्लड काउंट, क्योंकि अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आपके बाल झड़ सकते हैं अनीमिया में। दूसरी जांच थायराइड का टेस्ट कराना है, थायराइड फंक्शन टेस्ट। हाइपोथायराइडिज्म एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके बाल झड़ सकते हैं। तीसरी जांच आपको आपके विटामिन जरूर चेक कराने हैं, जैसे विटामिन डी की कमी से बाल झड़ते हैं, विटामिन B12 की कमी से बाल झड़ते हैं। चौथा, हार्मोन इम्बैलेंस है तो भी बाल झड़ते हैं। तो पुरुष हैं तो ज्यादा से टेस्टोस्टेरोन, डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन लेवल चेक कराएं, और महिलाएं हैं तो आप ईस्ट्रोजन, FSH और LH के टेस्ट। जानकारी पसंद आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, वीडियो